नहमदून वसलीसम वाला रसूल नबील करीम अम्माबाद फ़ौज बिल्ल मिनशतर बसमिल्ल रन रहीम आज हम इनशा क़ुरान मजीद के बारहवें पारे के हवाले से उसके जो चंद अहम मज़ाम हैं उस पर गुफगू करेंगे बारवें पारे में कुछ हिस्सा सरयन का है और कुछ हिस्सा सराः हूद पर मुश्तिल है सुरयस अल्लाह तबारक व ताली के पैगम्बर हज़रत यूनसम के वाक़ की वजह से उनके नाम पर इसका नाम रखा गया मक्की सूरत है और मक्की सूरतों में आम तौर पर अकायद के हवाले से गुफगु होती है और मशर्की मक् को अल्लाह की तोहद हज़ूर सलाम की रिसालत और क़ियामत के दिन दोबारा जी उठने पर जो इतराजात और शुभात वो व शद्दम से किया करते थे उनके जवाब का मौजू मक्की सूरतों में रहा है और हर मक्की सूरत में किसी न किसी अंदाज में उनके इन एतराजा और शुभ का मुख्तलिफ अंदाज से और तरह तरह से बदल बदल कर उनके जवाब दिए गए यहाँ भी उनका यही जिक्र था कि एक खुदा इतनी बड़ी सारी कायनात को कैसे संभाल सकता है चूंकि वह बुत प्रस्ती करते थे और उन्होंने कई बुत बना रखे थे फ़लाँ बारिश के लिए है फ़लाँ मुश्किल के लिए है फ़लाँ मुनाफ़े के लिए है फ़लाँ इस काम के लिए है तो ये कहते थे कि ये इतने सारे काम जो मुख्तलिफ मुख्तफ माजल्लास्तफ़र हमने बुतू को मुख्तलिफ बाँट रखे हैं और उनसे करवाते हैं तो एक खुदा इन सबको कैसे करेगा इसी तरीके से वह और शुबा ये भी करते थे कि एक हम जैसा इंसान एक बशर है उसे क्यों मनसब रिसालत पर फायज किया गया और अगर किसी इंसान को मनसब रिसालत पर बिठाना भी था तो फिर क्यों ना किसी सरदार कौम और किसी वडेरे को बिठाया जाता यह अल्लाह की तरफ से कोई फरिश्ता उतर था इसी तरह उनको यह भी एतराज था कि कुरने मजीद अल्लाह का कलाम नहीं है बल्कि बाज अल्लाह हमारे नबी करीम सल्ला वसलम इसे खुद अपनी जानब से बना के लाते हैं और यह भी कि मरने के बाद हम दोबारा जिंदा कैसे होंगे जबकि हमारी हड्डियाँ भी रेजा रेजा हो चुकी होंगी मैंने शुरू में अर्ज किया था कि इस तरह के शुभात वो थे जिनको कुफार मक्का और मशरकिन मक्का बड़ी कसरत के साथ शदोमत के साथ अलापते थे और कुरान मजीद की वो सूरतें जो मक्का में नाजिल हुई उनमें इन्हीं उनके मौजूद को ही लिया जाता रहा और इसके जवाब दिए जाते रहे मैं इसकी तफसी अगली सूरत में अर्ज करूँगा चूंकि सूरह हूद का भी इसके अंदर बयान है और सूर्य हूद भी मक्की है और वो भी अल्लाह के पैगम्बर हज़रतम उनका चूंकि वाक़ बयान हुआ तो उनके नाम पर इस सूरत का नाम रखा गया वहाँ भी ने मक्का के इन्हीं एतराज़ा को लिया गया यहाँ एक सवाल जहन में आता है कि कुरान मजीद में मक्की सूरतें बड़ी तादाद में हैं और बार बार यही मौजुआत आते हैं तो क्या ये रेपटेशन तो नहीं है तकरार तो नहीं है नहीं अगर हम बगौर देखें तो हमें नजर आएगा कुरान मजीद हर जगह पर मुख्तलिफ उसलूब के साथ एक नए तरीके के साथ एक नए पीछे उसके पस मंजर के साथ बात को बयान करता है ताकि फिर वो बात नए सिरे से ताज़ा हो जाए और शुबा है तो खत्म हो जाए हर वो शख्स जो सलीम फितरत है जिसकी अकल सलामत है जो जिद हसद और हठध धर्मी से दूर है कुरान पाक का यह बयान उसके कल बरूह के लिए शाफी होगा और उसके तमाम शुभहा मिटा के रख देगा की अजमत का बयान किया कि यह कुरान किताब है इसके तमाम के अंदर पुख्तगी है कोई ऐसी बात नहीं है जिससे किसी के लिए कोई परेशानी पैदा हो क्योंकि यह अल्लाह की तरफ से उतारा गया और कहा कि तुम इसमें कहीं कोई तजाद नहीं पाओगे मजामी में कहीं कोई इख्तलाफ नहीं पाओगे और अल्लाह पाक ने इस बात को बतौर चैलेंज किया कि अगर ये अल्लाह के अलावा किसी और की किताब होती किसी और का लिखा हुआ कलाम होता तुम्हें जगह जगह तजाद नजर आते इख्लाफ नजर आते मगर ये अल्लाह का कलाम है इसको कोवल से आखिर तक पढ़ के देखो तुम्हें कहीं तजाद नजर नहीं आएगा अल्लाह पाक ने सुरहूत के अंदर तोहैद की दावत दी और दलाइल बयान किए कहा कि तोहद और सारी कायनात का मालिक और इला होना उसी जात को जेब देता है जिसने सारी कायनात को पैदा किया जो हर चीज को जानता है यहां तक कि एक तारीख जंगल में एक दरख्त का पत्ता जो जमीन पर गिरता है वह भी इल्म इलाही के अंदर होता है जमीन पर चलने वाला कोई जानदार कोई रिंगने वाला कोई कीड़ा ऐसा नहीं है जो मेरे रब के दायरा इलम के हाथे में ना हो उसका इलम सारी कायना पर मोहित है और उसकी जूदोसा का यह आलम है कायन की हर जानदार मखलूक मैं उसका रिस्क मेरे जिम्मे है उसके रिस्क के असबाब का इंतजाम मैंने किया है हर जानदार के लिए उसकी मखसूस खुराक के वो क्या खाता है और उसके लिए मतलूबा मकदार कितनी उसको जरूरत है और उसके लिए मतलूब वक्त के किस टाइम उसको जरूरत है यह मेरे रब का निज़ाम है कि उसने इसको क्रिएट किया है और इंसानों के मामले में चूंकि इनको अकल भी दी है अल्ला ने इनको असबाब तो दे दिए मगर साथ इनको तगोदोग की भी हिदायत फरमा दी और फिर फरमाया उसकी कुदरत का आलम यह है कि जमीन व आसमान को उसने पैदा किया जमीन को एक फर्श बना के हमारे सामने बिछोना बना दिया आसमान को बगैर सतूनों की छत के खड़ा कर दिया कहा लोगो वो खुदा जिसके इलम का ये आलम हो वो खुदा जिसकी जूदोसखा का यह आलम हो के सारी कायनात उसके दस्तर पर पलने वाली हो वो खुदा जिसकी कुदरत का ये आलम है कि वो सारी कायनात को संभाले हुए है अगर वो उलोहियत का मुस्तक नहीं तो फिर और कौन हो सकता है क्या कायनात में है कोई और हस्ती या कोई और दावा करने वाला जो ये कहे कि मैंने कायनात को बनाया मैंने कायनात को संभाला हुआ है ये रिस्क मैं देता हूँ ना कोई ऐसा दावा करने वाला आया ना कोई आ सकेगा यह अल्लाह ही की जात है जो इस सारी कायनात का मालिक है और वही इस बिना पर इस बात का लायक है कि उसकी इबादत की जाए और उसी के सर पर अपनी जबीले नियाज को झुकाया जाए इसके बाद अल्लाह पाक ने इंसानों के दो गुरुों का बयान किया का इंसान दो तरह के हैं कुछ लोग वो हैं जिनकी जिंदगी का सारी तगो दौ जिनकी मेहनत इस दुनिया के लिए है वो जो मेहनतें कर रहे हैं दिन से लेकर सुबह से लेकर रात तक रात से लेकर सुबह तक उनकी सारी भाग दौड़ इस दुनिया के लिए है कि मैं ये कमा लूं ये घर बना लूं दुनिया का ऐसे मुकाबला कर लो माल दौलत में बैलेंस में आगे चला जाऊँ, उसकी सारी तगो दौ इसी काम के लिए है फरमाया वो दुनिया में जो तगोद कर रहा है जिस अंदाज की कर रहा है अल्लाह पाक उसे उसकी दुनिया की जिदोजहद का सिला दे देगा दुनिया में ही दे देगा मगर आखरत में फिर उसके लिए कोई हिस्सा नहीं होगा चूंकि आखरत में हिस्सा तो उसी को मिलेगा जो अपने रब पर और आखरत पर ई रखते हुए अपने रब की रजा के लिए करेगा कुछ जिसके जहन में रब की रज़ा मतलूब नहीं और खाली दुनिया ही दुनिया है तो उसको अल्लाह पाक इस दुनिया में दे देगा भले कोई दुनिया में गरीबों की आनत करता हो मगर उसकी नीयत रज़ाए इलाही की ना हो कोई अस्पताल बनाता हो वेलफेयर के काम करता हो लेकिन उसका इरादा अपने रब को राज़ी करने का ना हो या गैर मुस्लिम हो उसका रब पर ईमान ना हो तो याद रखिए अल्लाह उसे उसके काम का सिला दुनिया में दे देगा नेकनामी की शक्ल में दे देगा लोग कहेंगे बड़ा सखी है उस शक्ल में दे देगा उसके कारोबार में तरक्की आ जाएगी दुनिया में कई एतबार से उसे उसका अदर मिल जाएगा मगर आखरत के अतबार से नहीं फिर फरमाया दूसरा गिरोह वो है जो दुनिया में तगो तो दो करता है कोशिश करता है मगर उसकी कोशिशों का असल हदफ अपने रब को राजी करना और अपने आखरत के घर को अच्छा करना होता है खुदा फरमाता है मैं उसे दुनिया भी देता हूँ जो उसका नसीब है और उसे आखरत भी देता हूँ उसे दोनों चीज़ें मिल जाती हैं हमें आज इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि हमारी मेहनतें हमारी तगोदो हमारी जिद्दोजहद किस मैदान में चल रही है आज वक्त है कि हम अपने अंदर अपने दामन में झांक कर देखें और गौर करें कि हम कहाँ दौड़े चले जा रहे हैं कहीं ऐसा ना हो कि हमारी सारी मेहनतें दुनिया के लिए हों और जब आंख बंद होने का वक्त आए और अल्लाह के हुजूर हाजिर हूँ तो खुदा के पास पेश करने के लिए हमारे पास कुछ भी ना हो इसके बाद अल्लाह पाक ने हजरत सलाम का तस्करा किया हजरत सलाम ने अपनी कौम को दावत दी कौम का जो बरसर इकतदार तबका था जो मुक्तदर तबका था जो सरदार थे जो वडेरे थे उन्हें हजरत नूह की दावत से अपने इकतदार में लर्ज़ा पैदा होता दिखाई दिया उन्होंने उनकी मुखालफत की और उनका जो रद अमल आया उसके मेन पॉइंट आपके सामने रखना चाहता हूँ दो बातें उन्होंने की उन्होंने की कि नू हम आपकी बात क्यों माने आप तो हमारी तरह के बशर हैं आप अगर कुरान मजीद का मुला मुताल, करें आपको कई मकाम पर पैगंबरों को अपनी कौम के वडेरों से ये रिस्पॉन्स मिला कि हम क्यों आपकी बात माने आप हमारी तरह के इंसान हो बशर हो दर हकीकत वो ये इल्ज़ाम लगाकर उनकी जो दावत है उसको रद्द कर रहे थे कि यह हमारे जैसे इंसान हैं और दूसरा उन्होंने ये कहा कि आपके पैरोकार आपकी आपकी बात मानने वाले मुआरे के गुरबा हैं मुआरे के माजल्ला कमी और कमीन है हमारा लेवल नहीं है कि हम उन लोगों के साथ आके बैठे हजरत सलाम ने उनको जवाब दिया कि बेशक मैं इंसानों में से हूँ मगर मुझ पर मेरे रब की वही उतरती है अल्लाह का कलाम उतरता है मैं रोशन तरीन पर हूँ और उसकी रहनमाई से बात करता हूँ और दूसरी बात यह है तुम ये वत समझो कि मैं तुम्हारी ये सारी बातें बर्दाश्त करता हूँ या गोरबा के साथ बैठता हूँ तुम्हारे ताने बर्दाश्त करता हूँ मुझे कोई माल का लालच है कहा नहीं मैं तुमसे उजरत का तालिब नहीं हूं मैं तो सिर्फ अपने रब की रजा हासिल करना चाहता हूं और साथ ही यह फरमाया मैं तुम्हारे कहने पर इन गरीब लोगों को अपने पास से नहीं हटाऊंगा नहीं दुदकूँगा चूंकि तुम्हारी निगाह में इज्जत माल और दौलत से होती है मगर अल्लाह की निगाह में इज्जत तकवा और अखलास से होती है और ये जो गौराबा और फक्रा हैं ये अगरचे माल और दौलत में पीछे होंगे मगर तकवा और अखलास की दौलत से मालामाल है इसके बाद अल्लाह रबत ने हजरत सलाम की तरफ ये पैगाम भेजा कि नू हम आपको बताए देते हैं कि आप पर जिन लोगों ने ईमान लाना था ला चुके अब इसके बाद कोई ईमान नहीं लाएगा और फिर मुख्तसर ये कि अल्लाह तला की तरफ से उन पर तूफान का आजाब आया और एक बात बतौर खास जो इस सूरत में इजाफी तौर पर आई ये वाक्य तो कई सूरतों में आया मगर हर मकाम पर अल्लाह तरह कुछ एडिशन करते हैं कोई नया पहलू दिखाते हैं यहाँ एक पहलू यह दिखाया गया कि जब तूफान आया तो हजरत सलाम के बेटों में से एक बेटा वो था जिसने आपके दीन को जान से कबूल नहीं किया बास कहते मुनकर था बास कहते हैं नहीं मुनाफिक था जब तूफान आया उसे हजरत सलाम ने कहा कि सिद के दिल से ईमान लाकर इस कश्ती में आ जाओ आज वही बचेगा जो कश्ती का मुसाफिर होगा मगर उसने कहा नहीं मैं इस पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा मैं ऊपर वाले पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा वह पहाड़ों की चोटियों पर चढ़ता रहा और तूफान की मौजे बला आई उसको बहा कर ले गई और वो हजरत नूसलाम के सामने उसके अंदर डूब गया हजरत नूसम ने रब की बारगाह में मज़ की के बारी ताला, मेरे रब इन अपनी मिन अहली ये मेरा बेटा है मेरी औलाद में से है इसको तो बचा लेते रब कायन ने जवाब दिया या नूह इन नहूस अहलिकू ये तेरे अहल और औलाद में से नहीं था यहां काबिल गौर बात यह है वो उनकी औलाद में से तो था नसबन तो उनका बेटा था मगर खुदा फरमाता माता तेरे अहल में से नहीं है क्यों इन नमल इसके अमल अच्छे नहीं थे इसका किरदार अच्छा नहीं था इसकी फिक्र और इसका अकीदा दुरुस्त नहीं था इसलिए बावजूद इसके कि यह नसबन आपका बेटा है मगर आपकी राह पर नहीं चला आपके फिक्र और अकीदे और आपके अमल और किरदार पर नहीं चला इसलिए यह उसका मुस्तक नहीं है कि यह आपके दायरे के अंदर शामिल होकर इस अदाब से बचा लिया जाता मैं यहाँ पर एक बात बतौर नसीहत और पैगाम कहना चाहता हूँ अल्लाह की नज़र में मकबूल होने के लिए किसी बुजुर्ग सिर्फ किसी बुजुर्ग की औलाद होना काफ़ी नहीं है हमारे यहां बहुत बड़ा मुगालता होता है शरीयत पर अमल नजर नहीं आता उनकी सीरत से उनके किरदार से दीन पर अमल होता नजर नहीं आता मगर लोग इस बिना पर उनके साथ चलते हैं और वो लोगों को अपनी इज्जत करने का मुतालबा करते हैं और कहते हैं कि हम आपके फला की औलाद में से हैं की रोशनी में बड़े अंदाज में ये बात पहुंचाना चाहूंगा कि की नज़र के अंदर मकबूल ईमान सही हो और जो अमल साले करने वाला हो महज किसी बुजुर्ग की औलाद होना अगर ईमान ना हो तो फिर अल्लाह की नजर में वो मकबूल नहीं होता हां अगर ईमान हो लेकिन आमाल में कोताहिया हूं तो ये हमारा ईमान है और मैं इस बात पर कायल हूं कि उन्हें उनकी शफात मिल सकती है उन्हें बुजुर्गान दीन की तरफ से अल्लाह पाक की बारगाह में करके दुआ करके उनकी बखिश के लिए गुजारिश हो सकती है मगर इसमें भी अकीदे की दुरुस्तगी जरूरी है अकीदे का सही होना लाजिम है मगर बायस अफसोस बात यह है जो लोग इस घमंड में नाफरमानी करें कि मैं फलां बुजुर्ग की औलाद हूं मेरा दिल उनकी सियाह बक्ति पर खून के आंसू रोता है उन्होंने बदामाली अपनी पर नाज किया यह ना सोचा कि हम जिस बुजुर्ग का नाम ले रहे हैं उसने सारी जिंदगी अपने रब की एक लम्हा नाफरमानी नहीं की रातों को जागा शब्बेदारियां की खुदा को मनाया मैं नाफरमानी कर रहा हूं उन्हें झांकना चाहिए कि क्या, क्या हम उनकी औलाद कहलाने के भी हकदार हैं समय ने मोहतरम मैं अपनी गुफ्तगू को इसी पैगाम के साथ खत्म करना चाहता हूं कि आज जरूरत यह है कि हम दीन इस्लाम की और कुरान की जो सही तालीमात हैं कि हम जिसे कुरान पाक बार बार कहता है अल आमनू व व सालिहात कामयाब लोग वही होंगे जो ईमान लाने वाले होंगे और नेक अमल करने वाले होंगे मैं इस तस्वर की भी वजात करना चाहता हूँ कोई शख्स ये मत समझे कि हज़रत नूह अलैहि सलाम ने कहा कि मेरा बेटा है इसको बचा ले कोई शख्स ये इसका इससे यह मतलब ना ले कि अल्लाह ताला अपने पैगंबर की सफारिश को कबूल नहीं कर रहा नहीं सफारश कबूल पैगंबरों की अलिया की सुलह की उनके हक़ में होती है जो मोमिन हूँ मगर अमल में कोताही आ चुकी हो अमाल में कुही आए तो उनके लिए सफारश और शफात होती है और यकीन अंबिया की भी शफात कबूल होती है अलिया की भी कबूल होती है शुहदा की भी कबूल होती है और इवन हदीस पाक को पढ़ें तो जो नेक लोग हैं जिनको अल्लाह ने, ने हिफ्ज कुरान की नमत दे दी उनकी भी शफात कबूल होती है मगर उनके हक़ में जो मोमिन हूँ लेकिन अमाल में कमी हो चुकी हो अल्लाह तबारक तआला से दुआ है हमें दीन इस्लाम और कुरान को समझने इस पर अमल करने इसके पैगाम को दूसरों तक पहुँचाने की अता फरमाए आमीन वमा अलै ना मुबीन